इतना सा सरसों का तेल लोहे की कढ़ाई में लेकर उसमें 2 चम्मच के करीब सेंधा नमक और 2 लहसुन की कलियां डालकर धीमी आंच के ऊपर उन्हें खूब अच्छे से पकाओ और फिर ठंडा होने के बाद इस तेल को छान कर रख लो। खास तौर पर अगर आपके घर में बच्चे हैं तो जरूर ये आपके घर में होना चाहिए। मौसम बदलने पर या फिर कुछ उल्टा सीधा खाकर ऊपर से पानी पी लेने से कई बार छाती जाम हो जाती है, कफ जमा हो जाता है, बलगम बाहर नहीं निकल पाता। तो ऐसी कंडीशन में इस तेल को हल्का गुनगुना करके छाती पर मालिश करने के लिए प्रयोग कीजिए। गले पर इसकी मालिश कीजिए, बलगम को खींचकर ये बाहर निकालेगा और जल्दी से खांसी दूर होती हुई दिखाई देगी।